हेलो एवरीवन, माय नेम इज आशीष, आई एम फ्रॉम येजर सर्विसेज। तो आज मैंने 35,000 के अंदर पीसी बिल्ड किया है। इसमें आप नॉर्मल आप गेमिंग कर सकते हो, GTA 5, PUBG आप आराम से खेल सकते हो इसमें, और इसमें थोड़ा बहुत एडिटिंग भी कर सकते हो। कस्टमर तो मेनली मतलब 50% यूज़ कर रहा था, ज़्यादा वो गेमिंग में इन्वॉल्व नहीं है, लेकिन कभी कभी वो खेल सकता है। तो इसलिए मैंने उसको ये पीसी सजेस्ट किया। 35 के उसका बजट था। 35 के अंदर मैं आपको बताता हूँ क्या क्या चीज़ें मैंने लगाई हैं, वो आप देख लीजिए। पहले तो हम चलते हैं प्रोसेसर कौन सा लगाया है। प्रोसेसर मैंने लगाया है i3 10th जनरेशन प्रोसेसर है, F सीरीज का प्रोसेसर है। उसके साथ साथ मैंने यूज़ किया है प्रोसेसर के साथ ग्राफिक्स कार्ड यूज़ किया है 710 2GB ग्राफिक्स कार्ड आएगा, जो कि एंट्री लेवल गेमर्स के लिए बहुत ईजी है, स्मूथ चलेगा। ठीक है, साथ में मैंने मदरबोर्ड यूज़ किया है इसमें MSI का S410MB। इसमें आपको USB पोर्ट मिलता है, 4 USB पोर्ट मिल जाते हैं, HDMI केबल के साथ सॉकेट मिल जाता है और VGA केबल के साथ सॉकेट मिल जाता है। इसके साथ साथ आपको ऑडियो वीडियो का जैक मिल जाएगा इसमें। फिर मैंने इसमें हार्ड ड्राइव यूज़ की है 1 TB की Seagate 7200 RPM की, और रैम यूज़ की है HPG 8GB 3200 MHz रैम, आप देख सकते हो। ठीक है, और अपार्ट फ्रॉम दैट पावर सप्लाई यूज़ किया है 450 वाट का एंड स्पोर्ट्स का। इसके साथ 2 ईयर वारंटी आती है। मॉडल नंबर VS450L। साथ में आप देख सकते हैं SSD मैंने यूज़ की है P2 और 250GB की SSD है। ये मॉडल नंबर आपको मिल जाएगा, इसके बैकएंड पे सीरियल नंबर वगैरह मिल जाएगा। एक्सेसरीज में कस्टमर को मैंने दिया हुआ है कीबोर्ड दिया हुआ है विद माउस आएगा। ये RGB कीबोर्ड है, ये गेमिंग के लिए। अब ये मॉडल नंबर देखिए एंड स्पोर्ट का KM540। इसके साथ मैंने कैबिनेट यूज़ किया है, एरोकूल का कैबिनेट यूज़ किया है क्वांटम मैश। इसमें 3 फैन आते हैं RGB के साथ, 2 फैन आगे आएंगे, 1 फैन पीछे मिल जाएगा आपको। तो यह फैन देखिए आप कितना ग्लो कर रहा है। ठीक है, साथ में मॉनिटर मैंने इसको कस्टमर को दिया है। मॉनिटर को बेसिक चाहिए था, कुछ ज़्यादा हाई एंड नहीं, क्योंकि इसके पास ऑलरेडी मॉनिटर था। तो उसको मॉनिटर मैंने सजेस्ट किया है लैपटॉप का। ओके, ये गेमिंग के लिए नहीं है, अगेन मॉनिटर उसके पास है, ये मैंने दे दिया उसको मैंने कॉम्प्लीमेंट। ठीक है, साथ में अब ये देखिए मॉनिटर का बॉक्स मिल जाएगा। ठीक है, ये मॉनिटर दिया है मैंने, 3 ईयर वारंटी के साथ आएगा। इसमें HD क्वालिटी है, पावर सेवर है, VGA और HDMI पोर्ट्स इसके साथ मिलेंगे। ये कैबिनेट का बॉक्स है, ये कैबिनेट देख सकते हो आप। ये बॉक्स काउंटर मैच 3 फैन के साथ आता है। ये हमारा मॉनिटर का है। तो दिस बजट इज 35 के ओनली। 35 के अंदर क्या क्या चीज़ें मैं आपको दे रहा हूँ, जैसे कितनी चीज़ें होती हैं टोटल 1 2 3 4 5 6 7 8 9, और ये कीबोर्ड हो गया, कीबोर्ड एंड माउस। 10 पे 11 प्रोडक्ट मैंने आपको 35 के अंदर सजेस्ट किए हैं। थैंक यू सो मच।